यहाँ पर जिस टाइम पानी आया था हमारे पास सिर्फ बच्चे बचाने के अलावा कोई रास्ता भी नहीं मिला हमें, और हम लोग बड़ी मुश्किल से बच्चे बचाकर यहाँ से निकले हैं। और हम लोग यहाँ से ना कोई अपने कपड़े पहनने के कपड़े, ऊपर के सर्दियाँ हैं, रज़ायाँ वगैरह नहीं लेके जा सके। हमारा सारा सामान इधर बिखरा हुआ है, जैसे कि आपने पहले भी देखा है। ज़िंदगी बिल्कुल ज़ीरो तो होगी ऐसे साड़ी, बिल्कुल सानू कोई सपोर्ट करे भी सही था उतना आसान पहले जैसी ज़िंदगी चल रही थी, हम वैसे के वैसे नहीं हो सकते। हमारा बिल्कुल कुछ भी नहीं बचा, हमारे पहनने के कपड़े तक नहीं बचे, सिर्फ मुश्किल से हमारे बच्चे बचे हैं। जो हम लोग इतना पानी था, हम सोए हुए थे, रात को आया इधर पानी, और हमारी जितनी हो सके सपोर्ट करें। हमारे पास कुछ भी नहीं है अभी तक। भाई लोग अब आए हुए हैं, इनका हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारा इधर पता करने आए हैं। ये लोग बंदे नहीं खड़े, ये बल्कि 5-10 खानदान यहाँ पे खड़े हैं। जी ऐसे ही है। और यहाँ पे पंखे जो हैं हमारे नीचे हैं अभी इस टाइम, जो छतों पे लगे होते हैं। कुरान पाक जो कि कहते हैं हमने 7-7 फुट पे रखे हुए थे, जो कि इनको यहाँ पे आके हम लोगों ने उठा के अभी मशीन पे रखा है सुखाने के लिए भी। और ज़ाहिर बात है पाक कलाम है ये, इससे पाक कुछ भी नहीं है। पीने के लिए पानी जो है पीने के क्या काबिल है, वो भी किसी काबिल नहीं है जो पानी ये लेके आ रहे हैं। पानी की यहाँ पे हम लोग इनको इंशाल्लाह बंदोबस्त करवा के दें, तो इंशाल्लाह सीमेंट और मजदूरी के तौर पे इन लोगों को जो भी चीज़ थोड़ी बहुत चाहिए होगी, इंशाल्लाह हम लोग उनको कम से कम एक कमरा ज़रूर बना के दें, ताकि ये अपनी तमाम चीज़ें जो है ना उसमें रख सकें।